मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग। आई होप आप सभी लोग अच्छे होंगे। तो आज का ये वीडियो आपको वे ऑफ नेचर प्रोग्राम्स के बारे में बताने के लिए बनाया जा रहा है। तो सबसे पहली बात करते हैं हम। इसमें आपको सिखाते हैं लर्निंग्स, है ना। तो लर्निंग्स मतलब सीख, लर्न यानी सीखना। तो ये जो लर्निंग्स ये है ट्रुथ, जीवन की सच्चाई है। अब जैसे कि आप हो और जिस भी स्टेज में हो आप लाइफ के, अगर आपको कोई रियलिटी बता देता है ना, सच्चाई बता देता है कि क्या है, क्यों है, कैसा है, तो इस प्रोग्राम का नाम ही वे ऑफ नेचर है। तब समझ सकते हो कि ये नेचर के अकॉर्डिंग जीना कैसे है, वो इसमें बताया जाएगा आपको। तो 25 डेज़ की 25 लर्निंग्स होती हैं। और मुझे ऐसे लगता है जैसे कि सपोज़ आई रियली फील कि अगर लाइफ में ये चीज़ें पहले आ जाती, कोई पहले बता देता तो शायद मेरी कंफर्म लाइफ बहुत इजी हो जाती, बहुत इजी हो जाती। बट टाइम टू टाइम ऐसे लोग आए जीवन में, गुरु आए जिन्होंने ये समझाया कि ऐसा है, ये सच है ना। तो बहुत टाइम लग गया सारी चीज़ें समझने में। तो आप जब लाइफ में स्ट्रगल करते हो, आप जब लाइफ में सफ़र कर रहे होते हो, तो आपको समझ नहीं आता है कि यार ये सब क्यों हो रहा है, किस लिए हो रहा है, या ये कैसे लाइफ चल रही है, या ऐसा क्यों है ना। तो फिर जब आपको चीज़ें समझ में आती है तो आपको लगता है कि अच्छा ऐसा है। तो इस कोर्स में आपको वही लर्निंग्स बताई जाएगी जो कि आपको सिखाएगी कि नेचर के अकॉर्डिंग कैसे जीना है, इस नेचर के लॉज क्या हैं, और अगर आप उसके अकॉर्डिंग जीते हो तो आपकी लाइफ इजी होगी, आप हेल्दी होंगे, आप हैप्पी होंगे, और जो भी पुराने आपके प्रॉब्लम्स है उनसे आप हील कर पाओगे, है ना। जैसे कि एक छोटा सा एग्जांपल लेते हैं फॉरगिव करने का, कि खुद को आप माफ़ करना सीखो, इससे आप हील होते हैं। तो आपको पता ही नहीं कि खुद को भी माफ़ करना होता है। कुछ ऐसी सिचुएशन होती है जो आपके कंट्रोल में नहीं होती, बट उसके लिए आप खुद को ब्लेम करते हो। बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं, ये जस्ट एक एग्जांपल है। तो ये लर्निंग्स मुझे लगता है कि सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है लाइफ में। मतलब इस कोर्स में आपको मोमेंट मेडिटेशन सिखाया जाएगा, जिसमें आप खुद से कनेक्ट कर पाते हो। आपको मार्शल आर्ट सिखाया जाएगा, जिसमें आप आत्मरक्षा की कला सीखते हो, और आपको फिज़िकल प्रैक्टिसेस, आपको सेट ऑफ प्रैक्टिसेस सिखाए जाएंगे, जिससे आप फिज़िकली मतलब हमेशा फिट रहोगे। द मोस्ट इम्पॉर्टेंट पार्ट लर्निंग है। और हाँ, लर्निंग लाइक सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। तो सपोज़ हम बात करते हैं अभी कि जो हमारा वे ऑफ नेचर प्रोग्राम है, उसकी जो पहली लर्निंग है वो है, मैं आपको थोड़ा सा लाइक ओवरव्यू बता देती हूँ कि क्या क्या लर्निंग्स है, तो शायद आपको समझ में आएगा, तो आप चीज़ों को समझने की कोशिश करोगे, है ना। तो जैसे पहली जो लर्निंग है वो गॉड है, वो भगवान है। वो आप उसको भगवान बोल सकते हो, क्रिएटर बोल सकते हो, सुपर पावर बोल सकते हो, हायर पावर बोल सकते हो, ब्रह्म बोल सकते हो, नेचर बोल सकते हो, जिसको भी जो भी जिसमें भी वो मानता है ना। तो हमारे शास्त्र में अलग अलग नाम है, अलग अलग धर्म में अलग अलग नाम है, पर पावर एक ही है। तो आप उसको कुछ भी नाम दे सकते हो, आप अपने अकॉर्डिंग आपको जो लगता है उनको मान सकते हो ना। बट मोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि आपको कोई नहीं बताता कि, मतलब गुरु के अलावा कोई नहीं बताता कि वो ही क्लोज़ है सबसे ज़्यादा। मतलब आपकी जो सांसें भी चल रही है ना, उनकी कृपा से चल रही है। जब वो कृपा ख़त्म तो आप भी फिनिश। तो ये जो पावर है जिसने इस पूरी दुनिया को क्रिएट किया है, अगर आप उनके प्रति सरेंडर नहीं हो, आप समर्पित नहीं हो, आप अगर उस पावर के प्रति ग्रेटफुल नहीं हो, तो कैसे लाइफ में स्टेबिलिटी है। आप खुद सोचो, इतना बड़ा यूनिवर्स है और एकदम छोटे से वर्स में, और आपको लगता है कि आप सब कुछ कर लोगे, या सब आपके कंट्रोल में है, सिचुएशंस, लोग, सब कुछ नहीं।
समझना है कि वो जो पावर है वही सब जगह है, हर जगह है, हर कण में है। नेचर में आप कुछ भी देखोगे आपने नहीं बनाया, ये सब उस पावर ने क्रिएट किया। तो आपके जीवन में अगर इतना भी टाइम नहीं है कि आप 2 मिनट के लिए वहाँ पे टाइम स्पेंड करो उनके साथ, उनसे प्रे करो, उनको थैंक यू बोलो, उनके होने के लिए ग्रेटफुल बोलो कि आपको ये दिन मिला है उसके लिए थैंक्स, आपको ये जीवन दिया है उसके लिए थैंक्स। अगर आप ये नहीं कह सकते, आप थैंकफुल नहीं रह सकते, आप ग्रेटफुल नहीं रह सकते, तो ऑफकोर्स आप सफ़र करोगे लाइफ में। आप मतलब सब कुछ होते हुए भी कुछ नहीं होगा, और जो भगवान से कनेक्टेड है कुछ नहीं होते हुए भी सब कुछ होता है। तो ये सबसे बेसिक लर्निंग है, सबसे पहली लर्निंग है कि मंदिर जाते हैं, पूजा करते हैं ना, तो पूजा करते हैं तो हम भगवान के साथ टाइम स्पेंड कर पाते हैं। वो भगवान के लिए नहीं, वो हमारे अच्छे के लिए होती है। अगर हम कोई रिचुअल करते हैं तो हम उनसे कनेक्ट कर पाते हैं। वो एक कनेक्ट करने का एक तरीका है, पर इन सबसे कहीं ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है कि आप उनकी लाइफ, अपनी लाइफ में उनके प्रेजेंस को हर टाइम रखो। और ये अपने आप नहीं आता, ये समर्पण से आता है। अगर आपके अंदर डिवोशन है, जब समझ जाते हो ना कि वो पावर सब कुछ है, एवरीथिंग, देन वो डिवोशन आता है, देन आप उनके प्रेजेंस में हर वक्त रहना चाहोगे और आप फील कर पाओगे। तो बहुत बेसिक लर्निंग है कि आप वहीं से आते हो, आपको वहीं जाना है, और बीच में ये जो आप रोल प्ले कर रहे हो, जैसा कि आप जीवन जी रहे हो ना, एंड में तो आपको वहीं पहुंचना है। बट हम ऐसे जीते हैं जैसे कि हम हमेशा के लिए रहेंगे, हम बहुत सारे अरेंजमेंट करते हैं। ऐसा नहीं है, अरेंजमेंट करना चाहिए, बट आपको उस चीज़ के प्रति भी कॉन्शियस रहना चाहिए कि एक दिन आप चले जाओगे, तो फिर ये जीवन आपको क्यों मिला है, आपको सोचना चाहिए। और सच में आपके पास सब कुछ होगा, बट अगर आप सरेंडर नहीं करते तो मुझे लगता है कि वो लाइफ कहीं ना कहीं एक खालीपन जो है वो होगा। उस सरेंडर करने के बाद जो आपके लाइफ में स्टेबिलिटी आएगी ना, क्योंकि आप जीवन की छोटी छोटी बातों का टेंशन लेते हो, कैसे होगा, क्या होगा, वो सब आपको छोड़ देना है, उस पावर पर बिलीव करके देन चीज़ें ठीक होंगी। तो समर्पण करना, सरेंडर करना, उस हायर पावर में बिलीव करना, और वो आपके साथ होते हैं, हर पल होते हैं, हर टाइम होते हैं। पर इस चीज़ को समझ पाना बहुत डिफ़िकल्ट है, तो आपको उसके लिए सरेंडर करना पड़ेगा, आपको कुछ रिचुअल्स परफॉर्म करने पड़ेंगे, आपको उन्हें अपना मानना पड़ेगा। जैसे आप अपने परिवार के लोगों को मानते हैं ना, वैसा इतना ही अपना, जैसे आप अपने दोस्तों से अपनी सारी बातें शेयर करते हैं, वैसे ही उनसे शेयर करें, उन्हें बताएं, उनसे डिस्कस करें। इवन आप उनसे डिस्कस करोगे तो आपको किसी फ्रेंड की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। हमें प्लीज़ वो जज तो नहीं करते, सुनते हैं और आपको सोल्यूशन भी देते हैं। तो ये पहली लर्निंग है, और ये सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। और ऐसी 24 और लर्निंग्स हैं। मुझे लगता है कि अगर आप ये लर्निंग्स आपके लाइफ में सीख जाते हैं तो आपके लाइफ बहुत ईजी हो जाएगी। मतलब हम ना दौड़ना चाहते हैं, पर ज़िंदगी ठहराव चाहती है, और वो ठहराव मुझे लगता है कि लर्निंग्स को सीखने से आएगा। तो अगर आप परेशान हैं अपने लाइफ में, आप सफ़र कर रहे हैं, आप खुशी को ढूंढ रहे हैं, आप हील होना चाहते हैं, आप हेल्दी बनना चाहते हैं, नॉट जस्ट फिजिकली, आप मेंटली भी स्टेबल हों, इमोशनली भी प्योर हों, आप स्पिरिचुअली भी आप कनेक्ट कर पाएँ खुद से, भगवान से। तो मुझे लगता है कि ये प्रोग्राम आपके लिए है, आपकी ओवरऑल हेल्थ के लिए है। और मुझे ऐसे लगता है कि अगर मुझे किसी ने कोर्स दिया होता
तो मेरे लिए बहुत आसान हो जाती है। और ये सब जो लर्निंग्स है ये मैंने सीखी है, ये मेरे बहुत सारे गुरुजन हैं वहाँ से मुझे मिली है, नेचर ने सिखाई है, बहुत सारे एक्सपीरियंस हुए हैं और लाइफ में पिछले जितने भी साल हैं उनके स्ट्रगल के बाद ये सब सीखा है। तो ये सब की कृपा भी है और कहीं ना कहीं पेन भी है कि इतना स्ट्रगल के बाद ये सब आया है जीवन में। तो मैं बस यही चाहती हूँ कि आप लोग अगर अपने लाइफ में स्ट्रगल कर रहे हो तो आप ना करो। ये जो लर्निंग्स है, ये जो लॉज है नेचर के, आपने सीख जाओ और अपनी लाइफ को ईजी बना पाओ। अगर आप चाहते हैं तो प्लीज़ प्लीज़ इस कोर्स के लिए एनरोल करें। थैंक यू सो मच।